वाओ! यहाँ पर कितने सारे व्हीकल्स है और साइकिल भी है। और ये क्या? यहाँ पे कुछ है। चलो, चलो, चलो इसे देखते हैं क्या है। यहाँ पर क्या है? चलो इसे निकालते हैं। ओह! ये है जेसीबी। वाओ! वेरी नाइस। इसे किरान भी बोलते हैं। चलो, चलो, चलो आगे इसे लेकर के चलते हैं। ये कुछ देख रहा है शायद। ये देखो क्या है यहाँ पे। वाह! पीला कलर का है। ये देखते हैं क्या है। चलो, चलो, चलो जल्दी से बूम, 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 बूम निकालते हैं इसे। क्या है यहाँ पे। वाओ! ये एक कार है। वाह! बहुत अच्छा कार है। चलो इसे यहाँ पे रखते हैं, चलाते हैं। वाह! ये देखो कितना अच्छा कार है। वाह! इसे साइड में रख देते हैं। और ये क्या? यहाँ पे लगता है ट्रैक्टर है। वाह! वेरी नाइस। वाह! ये देखो बूम बूम चलेगा। चलो, चलो, चलो इसे भी चलाएंगे। इसे पूरा अच्छी तरीके से क्लीन कर लेता हूँ। चलो, चलो ये देखो यहाँ पर इसे भी चलाएंगे। वाह! ये देखो ये क्या है यहाँ पे। चलो इसे खोल देखते हैं क्या है यहाँ पे। और वाह! यहाँ पे लगता है कि घर है किसी का। वाह! वेरी नाइस। ये देखो ये घर है एक छोटा सा। वाह! वेरी नाइस। इसे साइड में रखते हैं। चलो, चलो, चलो और भी कुछ देखते हैं। यहाँ पर क्या होगा। यहाँ पर देखते हैं हम लोग क्या देखे हैं। ये है ट्रैक्टर। वाह! वेरी नाइस ट्रैक्टर। वाह! कितना अच्छा ट्रैक्टर है। फार्मिंग ट्रैक्टर है। वाह! वेरी नाइस। चलो, चलो, चलो इसे भी चलाएंगे। चलो इसे क्लीन कर लिया और इसे यहाँ पे देखते हैं चला करके कैसे चलता है। चलो, चलो वाह! बहुत अच्छा चला। वाह! वेरी नाइस। चलो, चलो और भी कुछ देखते हैं। वाह! यहाँ पर तो शेर है। चलो उसके पास देखते हैं कुछ होगा शायद। यहाँ पर देखते हैं। वाह! ये क्या है। ये है कैमल, ऊँट। वाह! वेरी नाइस। बूम, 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 बूम। चलो तुम यहाँ पे आ जाओ। यहाँ पेड़ के पास बैठ जाओ। वाह! ये क्या है। ये देखो ये साइकिल है। वेरी नाइस साइकिल, छोटा सा प्यारा सा है। वाह! कितना अच्छा साइकिल है। गिर गया। चलो फिर से खड़ा हो जाओ। वाह! खड़ा हो नहीं होगा। चलो फिर देखते हैं यहाँ पर क्या है। वाह! वेरी नाइस। यहाँ पर क्या है। यहाँ पर है हाथी। वाह! वेरी नाइस हाथी। चलो इसे भी साइड रखते हैं ऊँट के पास। चलो यहाँ पर आ जाओ और भी देखता हूँ मिलता है कि नहीं। चलो, चलो खोद कर देखता हूँ। नहीं है। यहाँ पे है। यहाँ पर क्या है। वाह! ये क्या है। डायनासोर। वाह! वेरी नाइस डायनासोर। चलो, चलो इसे भी रखेंगे। दोनों को एक साथ में ले जा करके वहीं पे रखेंगे हाथी और ऊँट के पास। चलो यहाँ पे रखा गया। और भी देखते हैं क्या क्या है। तो ये है ट्रेन। तो चलो इसे भी चला करके देखते हैं कैसा चलता है। वाह! ये तो अच्छा चल रहा है। वाह! यहाँ पर है ई रिक्शा को। चलो जल्दी से लाइक सब्सक्राइब मार दें। चलो ये साइड में गिर गया। चलो यहाँ पे दोस्तों हेलीकॉप्टर है, इसे नीचे से ऊपर लेकर जाएंगे। चलो, चलो, चलो उड़ता है या नहीं। वाह! नहीं उड़ा, गिर गया ये। चलो ये है बस। चलो इसे भी चला करके देखते हैं ये चलता है कि नहीं। वाह! उतना अच्छा नहीं चल रहा है ये। चलो छोड़ देते हैं इसे। चलो ये क्या है यहाँ पर देखते हैं। चलो, चलो देखते हैं। तो यहाँ पर कुछ नहीं है। इसमें हम डम्फर में मिट्टी डाल दे रहे हैं। चलो, चलो, चलो इसी से जेसीबी से। चलो, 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 चलो बूम, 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 बूम। चलो, चलो, चलो छोटा सा डम्फर। चलो छोटा सा डम्फर। चलो वाह! ये वेरी नाइस अच्छा चल रहा है। वाह!